अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। आज 2 लोड थे दुबई से ओमान के लिए। तो अभी फ़िलहाल तो मैं अकेला ही हूँ इधर। दूसरा आदमी तो अभी उधर ओमान में है, उसकी गाड़ी खाली नहीं हुई। तो एक गाड़ी मैं लोड करके खड़ी कर देता हूँ इधर। तो कल इंशाल्लाह आ जाएंगे वो भी। तो दूसरा लोड वो दूसरा आदमी कर लेगा। गाड़ियाँ तो वैसे दोनों वही आदमी लेके जाएगा ओमान, क्योंकि अभी मैं नहीं जाता ओमान में। लेकिन ये है कि चलो कम से कम एक गाड़ी लोड करके इधर खड़ी कर देता हूँ। अभी तकरीबन 5:30 हो चुके हैं, शाम होने वाली है। ये नाइट शिफ्ट वालों ने गाड़ी लोड कर रही थी, इसलिए फिर ज़रा आराम से निकला। तकरीबन 1.5 घंटा लग जाएगा इधर से, क्योंकि जिधर गाड़ी खड़ी है ये तो अभी छोटी गाड़ी में उधर जाने के लिए तकरीबन 20 मिनट चाहिए। और फिर आगे है 1 घंटे का या 1 घंटे 10 मिनट का रास्ता। अब पार्किंग में पहुंचा हूँ, इसी साइड में खड़ी है गाड़ी। खड़ी है। गाड़ी स्टार्ट की हुई है आगे, बस अभी प्रेशर इसका पूरा होता है तो फिर निकलता हूँ इधर से। हाँ, बस प्रेशर पूरा हो चुका है। तो बस अभी इधर से तकरीबन 1 घंटे का रास्ता है। पार्किंग फुल ही है तकरीबन। उधर ओमान में समुद्री तूफान की वजह से छुट्टियां थी 2 दिन के लिए, इस वजह से तकरीबन सारी गाड़ियां इधर ही खड़ी हैं। ये साइड भी फुल है और वो दूसरी साइड भी ऐसे ही है। तकरीबन आधे घंटे का रह गया रास्ता कंपनी तक पहुंचने के लिए। अंधेरा हो चुका है। जाकर देखते हैं फिर कब लोड करते हैं या कितना टाइम लगाते हैं। अभी बस तकरीबन 15 मिनट का रह गया रास्ता, बाकी बस करीब ही पहुंच आए हम। आ गया हूँ बस कंपनी के करीब। ये राइट साइड में जो है ना, ये तो सब स्टेशन है, पावर हाउस वगैरह जो है ना। इधर 2006 में काम स्टार्ट किया था। कंपनी में जब आया था एज ए सर्वेयर, तो वैसे जो कंपनी है पानी लोड करना है जिधर से, वो इस तरफ है। ये राइट साइड में उनका ऑफिस है। इधर से भी लोड करते हैं, लेकिन इधर से ज़्यादा गैलन लोड होती हैं, ये जो तकरीबन 20 लीटर वाली होती हैं ना। ये छोटी गाड़ियाँ वही हैं उनकी, सेल वाली गाड़ियाँ हैं, कंपनी की अपनी गाड़ी है। इस टाइम लोडिंग होती है ना इनकी सुबह के लिए।
लोड करके तो सुबह फिर ये लोग निकल जाते हैं। ये राइट साइड में लोडिंग पॉइंट, इधर से लोड करेंगे। अभी तो पहुंच आए होंगे, लेकिन इस टाइम ये लोग पहले आके खाना खाने चले जाते हैं, बाद में फिर आके लोडिंग स्टार्ट करते हैं। हाँ, गाड़ी लगा दी है रैंप पे। कोई नहीं, अभी फ़िलहाल तो कोई और दूसरी गाड़ी नहीं आई थी। इधर से भी ये लोग लोडिंग स्टार्ट करेंगे, लेकिन फ़िलहाल तो खाना खाने गए हुए हैं, तकरीबन आधे घंटे तक आएंगे। तो तब तक फिर इंतज़ार करता हूँ, इधर ही गाड़ी में बैठता हूँ। हाँ, लोडिंग अभी स्टार्ट हो गई है। और फोर्कलिफ्ट वाला लेके गया हुआ है पैलेट अंदर, तकरीबन 4-5 रख दिए उसने। तकरीबन 20-25 मिनट लग ही जाएंगे। इधर इन्होंने पानी स्टोर करके रखा होता है। इधर ही पिछली साइड में ना इनकी प्रोडक्शन भी इधर ही होती है, पानी बनता भी इधर ही है, इधर ही पैकिंग भी होती है। हाँ, तकरीबन आधी गाड़ी हो चुकी है लोड। अकेला ही आदमी कर रहा है, इसलिए ज़रा स्लो ही है इसकी स्पीड, लेकिन चले हो जाती है थोड़ी देर तक बाकी भी। अभी बस तकरीबन 4-5 पैलेट रह गए हैं। अभी ये आखिरी पैरेट लेके आ रहा है, बस कंप्लीट हो चुकी है लोडिंग। अभी बस इधर ऑफिस से पेपर लेने हैं बॉर्डर वाले, और डिलीवरी नोट लेना है, बस फिर इसके बाद काम ख़त्म, निकलना है बस फिर इधर से। हाँ, ये बॉर्डर वाले पेपर है और डिलीवरी नोट है, मिल चुके हैं। बस अभी निकलता हूँ, फिर जिस जगह से ये गाड़ी ले थी उसी जगह पे जाकर वापस पार्क कर देता हूँ। बस अभी मैं पहुँच आया इधर पार्किंग में, जिधर से गाड़ी निकाली थी वो तो दूसरी साइड है। इस साइड में चेक करता हूँ, अगर तो जगह मिलती है तो फिर तो इधर ही गाड़ी खड़ी करता हूँ। अगर इधर जगह ना मिली तो फिर यू टर्न करके आना पड़ेगा दूसरी साइड में, क्योंकि वैसे गाड़ी तो मान जानी है तो उसके लिए रास्ता तो यही है। लेकिन अगर
ना जगह मिली तो फिर मजबूरन उधर यू टर्न करके आना पड़ेगा, क्योंकि कुछ देर पहले आपको बताया ना कि छुट्टियों की वजह से पार्किंग जो है ना फुल है तकरीबन। ये देखे ना फुल ही है जगह सारी। वैसे भी अभी रात का टाइम है तो खाने के लिए लोग जो है रुकते हैं इधर। एक गाड़ी वाले ने निकलना था, उसने इशारा किया कि रुको मैं गाड़ी निकालता हूँ, इधर लगा लेना। चले अच्छा हो गया, इसी साइड में मिल गई जगह, इधर लगा दिया गाड़ी, इधर थी जगह। वैसे तो फुल ही है पूरी पार्किंग, लेकिन उधर दूसरी तरफ मैं वैसे अपनी वो छोटी गाड़ी करके गया था पार्किंग में, ताकि जब वापस आऊँ तो जगह मिल जाए। लेकिन चले वैसे ही निकाल लेता हूँ, कोई और आके उधर रोक लेगा अपनी गाड़ी। वो गाड़ी खड़ी कर दिया उधर, अभी छोटी गाड़ी लेके तो जा रहा हूँ बस अपनी रिहाइश की तरफ।